हेलो एवरीवन, एक और नई वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम है विनोद और इस वक्त हम जा रहे हैं हुंडई के वर्कशॉप पे। आज से 1 महीने पहले मैंने कंप्लेंट दर्ज कराई थी हुंडई में कि भाई साहब मेरी गाड़ी में आगे की तरफ से ना बहुत तेज़ आवाज़ आती है। ठीक है, तो उन्होंने पूरा दिन दिया, गाड़ी को चला के देखा और पाया कि जो रेडिएटर के सामने जो एसी का फ़ैन लगा रहता है ना, वो फ़ैन जो है कहीं टकरा रहा है और वो पता भी नहीं चल रहा है कहाँ टकरा रहा है, और आवाज़ जो है उसी के अंदर से आ रही है। बरोबर, उन्होंने पकड़ लिया, फिर आगे कंप्लेंट फॉरवर्ड करी, वो फ़ैन को खोल के उसको चला के वीडियो भेजे ऊपर हुंडई में। तो उन्होंने भैया अप्रूवल दे दिया कि यार ये फ़ैन बदलाएगा और हम अंडर वारंटी इसको बदल देंगे। ठीक है, तो भाई उन्होंने उसको 1 हफ्ते के अंदर ही रिप्लेसमेंट का पार्ट जो है मुझे भेज दिया था। बट मैं खुद ही इतना बिजी था कि 1 महीने से ऊपर हो गया, 1.5-2 महीने हो गए, मैं उनके पास जा ही नहीं पाया। आज फ्री था तो मैंने उनको दोपहर में फ़ोन लगाया, यार मैं फ्री हूँ तो बोलो तो मैं आ जाऊँ। कह भैया गाड़ियाँ लग चुकी हैं हमारे पास सर्विस वाली, तो अभी तो मैं नहीं कर पाएंगे हम लोग। लाइक आप सुबह भेज देना, या फिर आज ही अगर गाड़ियाँ जल्दी निकल जाती हैं, हमारे पास टाइम मिलता है तो हम आपको फ़ोन करेंगे, तो आप फटाक से ले आना गाड़ी, हम आधे घंटे में उसको कर देंगे। तो अभी थोड़ी देर पहले जस्ट उनका कॉल आया कि भैया गाड़ी ले आओ, और मैं फ्री बैठा ही था। तो इससे बढ़िया टाइम क्या हो सकता है कि भाई कल अपने को टाइम मिला नहीं मिला, इसलिए अपन गाड़ी लेके चल रहे हैं हुंडई के शोरूम पे, और आपको वो फ़ैन दिखाऊंगा। और मतलब गजब की सर्विस है यार इनकी, मतलब हुंडई वालों की मैं क्या ही बताऊं, बहुत ही बढ़िया सर्विस है और बहुत जल्दी करके दे देते हैं, मेरे को बहुत खुशी होती है। वहीं महिंद्रा इस चीज़ में बहुत वीक है और बहुत ही टाइम लगाते हैं, और उनके जो सर्विस वाले जो बंदे हैं वो भी अनएक्सपीरियंस टाइप के लगते हैं मुझे, बहुत ही बकवास। ठीक है, तो अभी हम चलते हैं हुंडई पे और आपको दिखाता हूँ। मैंने एसी बंद कर दिया था बात करने के चक्कर में, और बहुत तेज आवाज़ आ रही है। तो गाइस पुलिस वालों ये चेकिंग कर रहे थे, रोक लिए साहब। जैसे कि हम इस गाड़ी की बात कर रहे थे, बीच में पुलिस वालों ने रोक लिया। खैर उनको क्लैरिफाई करके हम आ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं हुई। उनको बताया कि हम कौन हैं, पास में ही अपना वर्कशॉप है, पास में ही घर है, इसी बीच में चक्कर लगाते रहते हैं, और गाड़ी के सारे पेपर भी हमारे पास कंप्लीट थे, तो कोई दिक्कत नहीं हुई। तो जैसा कि हम इस गाड़ी के बारे में बात कर रहे थे, इस गाड़ी को मैं 32,000, देखो आप 32,095 किलोमीटर जो अभी तक चल चुकी है, और इस गाड़ी को खरीदे हुए 2 वर्ष हो जाएंगे फरवरी के महीने में। ओके, मैंने फरवरी के महीने में गाड़ी खरीदी थी, यही सर्दियों के दिन थे जब हम गाड़ी लेकर आए थे, और बरोबर जो है 2 वर्ष फरवरी में अपन कंप्लीट कर लेंगे। और इस बीच में जो है हमने इसको 32,000 किलोमीटर चला दिया है। 32,000 में से मुश्किल से 2 या 4,000 किलोमीटर ही चली होगी ये गाड़ी पेट्रोल पे, बाकी पूरा का पूरा हमने सीएनजी पे चलाया है, और लोकल ड्राइव ज़्यादा रहा है, और थोड़ा बहुत हम भोपाल जाते हैं, और एक बार ये गाड़ी इंदौर तक गई है, उज्जैन तक गई है सॉरी। और इस बीच में जब उज्जैन गई थी ना, तो हमने इसको 35-36 का एवरेज निकाला था, और जब हम लोकल शहर में चलते हैं ना, तो इस समय जो है हम इससे 25+ का एवरेज निकालते हैं। अभी तक मैंने कभी ऐसे एवरेज टेस्ट नहीं है, शुरू में ली थी तभी 1 आध बार करा था, उसके बाद से कभी नहीं करा, क्योंकि पता है एक बार के फुल कराने में गाड़ी 240 किलोमीटर चलती है। तो आप लगा लो 8 जो है 8 किलो, 8.5 किलो, 9 किलो ऐसा इसमें गैस आती है। तो अगर आप 8 किलो आती है, 8 या 24 है ना, अगर 8 किलो गैस में ये 240 चलती है, तो 8 या 24 30 का एवरेज आएगा। और मैं तो 25 ही कह रहा हूँ, मैं 30 भी नहीं कह रहा, तो उस हिसाब से भी मुझे बहुत बढ़िया एवरेज मिलता है। ठीक है, तो ऐसी कुछ स्थिति रहती है। और मतलब मेरे पास और कोई सीएनजी तो मैंने कभी चलाई नहीं है, और मैंने यूट्यूब पे काफ़ी सारे वीडियोस भी देखे हैं, तो उन वीडियोस के आधार पे टियागो का भी एवरेज इतना अच्छा नहीं है। मेरा ऑटोमेटिक का बहुत मन था, लेकिन ऑटोमेटिक में एवरेज बहुत डाउन हो जाना है, तो मैनुअल ज़्यादा बेटर है अगर आप सीएनजी की तरफ जाते हो। तो अगर माइलेज आपका मसला नहीं है ना, तो फिर आपको बिल्कुल टियागो की तरफ जाना चाहिए। टियागो टैगोर आपको सीएनजी के अंदर भारत की पहली जो है ऑटोमेटिक गाड़ी चलाने को मिलेगी। तो भाई साहब हम लोग आ चुके हैं, बिना देरी करे कहाँ पे, वर्कशॉप के पास आपको लेके चलते हैं। और ये जो खुलेगा ना, तो आपको बताऊंगा मैं कि क्या ख़राब था और इसको बदल दिया गया है। अगर आप बहुत ही आराम से चलना है और आपको मतलब ज़्यादा
भगाने का शौक़ नहीं है ना गाड़ी को, तो आप बहुत ही अच्छा माइलेज निकाल सकते हो। मैं तो बहुत ही स्लो चलाता हूँ इस गाड़ी को, मतलब जब भी मैं चलाता हूँ, मैं वैसे बहुत कम गाड़ी चलाता हूँ। ये हम आ चुके हैं हुंडई के सर्विस स्टेशन पे। ये रहा हुंडई जहाँ से हमने ख़रीदी थी। हम ऐसे ही रैंडमली आ गए थे गाड़ी ख़रीदने के लिए। ये देखो, इस तरफ लगा देते हैं गाड़ी। तो भाई साहब पहले दिखा देते हैं गाड़ी को। गाड़ी ले पेट्रोल होगी ना वो तो। सीएनजी। अच्छा, तो भाई टेस्ट ड्राइव लेने गए। ये टायरों की आवाज़ आ रही है क्या? गाइस अभी मैं ना जिस गाड़ी के अंदर बैठा हूँ, गैस करो ये कौन सी गाड़ी होगी। देखो आप इंटीरियर देखो, ये है हुंडई की क्रेटा। भाई क्या भयंकर लग रही है अंदर से यार, बहुत ही धांसू। देखो ये मतलब इतनी शानदार डिज़ाइन, और ये इसका पैनोरामिक सनरूफ है ना। ये टॉप मॉडल नहीं है, बाकी यार गजब लग रही है, एकदम गजब ही वाला फील है। ये देखो भाई बाहर से एकदम गजब वाला लुक। कौन सा वेरिएंट है ये? एस ऑप्शनल है। देखो ब्लैक कलर, पीछे से देखते हैं, गजब यार। ये है का पंखा, ये लोहे का है का है प्लास्टिक का? ये ऊपर का प्लास्टिक है, नीचे मोटर रहती है। बीच में एक पंखी कम है इसमें, ये इसमें पंखे में। अच्छा इसमें भी कम है। नहीं मेरे को लगा वो नए में दिख रहा है, इसमें नहीं दिख रहा। इसमें क्या है, ऐसा रखा है ना वो। अच्छा, इससे मेज का गंदा है ना। तो गाइस अभी मैं जिस गाड़ी में बैठा हूँ ना, ये वही गाड़ी है जो अपने पास है, ठीक है ना। Hyundai नियोस स्पोर्ट्स। इसमें क्या चेंजेस हुआ है अंदर से देखो। ये है ऑटोमेटिक, ठीक है। ये ड्राइव, न्यूट्रल और रिवर्स, ठीक है ना। और ये यहाँ पे मैनुअल, ये इन्होंने दे दिया है, मतलब इतने में ही खेल होता रहेगा। और यहाँ पे ना क्रूज़ कंट्रोल के बटन भी दे दिए, अपनी में नहीं है, यहाँ ये जगह खाली पड़ी है, ठीक है। ये यहाँ से इनका सब कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। और बाहर से दिखाता हूँ मैं, ये आपने देख लिया, ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। बाकी अंदर से सेम टू सेम स्पोर्ट्स वर्जन है, अपना वाला भी स्पोर्ट्स है, ठीक है। और यहाँ देखोगे ना तो ये जो व्हील है ना, ये स्टील रिम दे रहे हैं, अपने में अलॉय व्हील है। और सामने देखोगे तो इसमें है प्रोजेक्टर हेडलैम्प, और अपने वाले में है सादा वाले, जिसमें अपन ने बाद में करवाए हैं। और ये जो DRL थे ना अपने में यहाँ आते थे, इसमें ऐसे आने लगे हैं कुछ ऐसा। और पीछे से इन्होंने टेल लैम्प भी चेंज कर दिए, ये लो, ये कनेक्टिंग टेल लैम्प आने लगी है। और ये थोड़ा सा मैट टाइप का स्पोर्ट्स लिख के दे रहे हैं नियोस। और अपनी वाली में ये यहाँ सामने ऐसे यहाँ पे। शानदार। आवाज़ तो नहीं आ रही ना सर, वैसे पहले आ रही। भाई पार्ट चेंज हो गया, अब देखो चला के देखेंगे मोटर को। अब नहीं आ रही बिल्कुल ही आवाज़, ये वाली इंजन की आवाज़ है। तो गाइस पंखे को ना टेस्ट कर रहे हैं, गाड़ी चालू करके हीट कर रहे हैं, और अभी तक पंखा घूमा नहीं है। तो भाई पंखा चालू हो गया, बहुत देर तक चला। हाँ कुछ 15-20 मिनट। इतने चलता है, किसी गाड़ी में 7 सेकंड, किसी में 12 सेकंड। अरे ज़्यादा टाइम, 7 सेकंड का लगे। मतलब इसका शेड्यूल है उसके टाइमिंग के हिसाब से। तो भाई हमारी गाड़ी फाइनली हो गई रेडी, देखो बाहर आएगी।
फुल टेस्टिंग के बाद बाहर आ रही है ये तो। तो भाई मेरी रिक्वेस्ट पे जो है अंदर से गाड़ी क्लीन करके दे रहे हैं। वैसे सर्विस पे होता है वो, तो वैक्यूम करके दे रहे हैं। तो भाई साहब हम लोग आ चुके हैं हुंडई शोरूम से बाहर और यार्ड की तरफ जा रहे हैं। और क्या शानदार सर्विस देते हैं यार हुंडई वाले। इन्होंने ना फ़ैन चेंज किया, फ़ैन चेंज करने के बाद तब तक गाड़ी नहीं दी जब तक वो सेटिस्फाइड नहीं हो गए कि हाँ ये फ़ैन जो नया भी आया है ना वो वर्किंग में है कि नहीं प्रॉपर। मतलब वो भी सेंसर पे चलता है। उसमें क्या होता है कि जैसे गाड़ी जैसे अपन ने चालू करी तो तुरंत फ़ैन नहीं चलेगा। जब इंजन जो है 82 डिग्री सेल्सियस पार कर जाएगा ना तब फ़ैन चलेगा वो। तो तब तक गाड़ी गर्म नहीं हुई ना वो चालू करके और उसको चेक करते रहे। एसी चलाओगे तो तुरंत चल जाएगा। अगर एसी बंद, एसी पे वो 82 डिग्री इंजन पार करेगा तभी चलेगा। तो उसके लिए 15 मिनट तक गाड़ी को ऐसे चालू करके रखा। जब हीटिंग प्रॉपर आई तब जाके जो है फ़ैन चला। अगर वो नहीं चलता बोले कि अगर हम दे देते हैं ऐसे ही, और अगर ये नहीं चलता और गाड़ी लेके आप लंबा निकल जाते, माना कि ठंडा वेदर है आप एसी ना चलाओ तो गाड़ी ओवर हीट हो जाएगी ना, तो गाड़ी ख़त्म हो जाएगी ऐसे तो वो प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से उन्होंने जो है उसको कंट्रोल करके दिया। मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी। तो फ़िलहाल में जो है गाड़ी मस्त, पहले भी सही थी वो, तो आवाज़ आती थी उसमें, इसलिए उन्होंने बदल ही दिया सीधा। ठीक है, तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन हुंडई के बारे में। बीच में एक दो गाड़ी जो नई रखी थी वो भी दिखाई मैंने। और अभी यार्ड पे आ गए हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना, पसंद आई हो लाइक कर दो। मैं प्रयास कर रहा हूँ कि इस चैनल पे और अच्छे अच्छे वीडियोस ला पाऊँ और कोशिश करूँगा कि डेली ला पाऊँ। मैं उसके लिए प्रयासरत हूँ और हम व्यवस्था कर रहे हैं उस चीज़ की कि मैं जल्दी और रोज़ वीडियो बना पाऊँ। फिलहाल में देख लो आप गाड़ी का बेहतरीन लुक। और जब से गाड़ी तीसरे गियर में चल रही है भाई, ऑटोमेटिक होती ना तो मुझे ये समस्या नहीं आती, इसलिए मैं ऑटोमेटिक चलाता रहता हूँ।